यार पता नहीं बाबा क्या कर रहे हैं। बाबा क्या कर रहे हो? मैं यार ये एयर गन है पास, तो आज मैंने कहा छोटी प्रैक्टिस कर लूं। अच्छा, ये 5 टारगेट रखे हैं आपने। हाँ जी। अगर इन सारों को मार दिया तो आपको 1000 रुपए ना। 5 टारगेट का 1000 रुपया जी। बस पैसे हैं। अगर मार दिया मैं 1000 ले लूंगा, मैं छोड़ूंगा नहीं फिर। ठीक है, पक्की बात है। पक्की बात है। ये 5 है, 5 को मारो फिर 1000 रुपये मिलेगा। जी चल आ जा, चैलेंज हो गया। लेकिन एक शर्त है। वो क्या शर्त है भाई? अब मैं आपको दिखाता हूँ। लेकिन ये जो वाइट है ना, ये वाइट जो पड़ा हुआ है, इससे इधर रह के मारना है, इससे उधर नहीं जाना आपने। मैं उधर ही रहेगा, वहां से खड़े होकर मारना है। जी। उधर ही खड़ा हूं, मैं उधर ही रहा। चलो बाबा, आपका अब खेल शुरू। मेरा खेल शुरू? जी। आप 1000 का रेडी रखो। रेडी है, रेडी है। चलो वो। ओ वाओ, नाइस। चलो अब नेक्स्ट भी जाएगा, तू देखा है। फटी भी गई। ओ लगी है। ये लग चुकी है, फटी से गिरी नहीं है। जरा तुझे दिखा दूं, बिल्कुल फटी के मिडल में लगा है। जल्दी आ, ये तू देख सकता है, ये लगा मिडल में। देख ओ ले। वाओ, बड़ा अच्छा निशान है। ठीक हो गया? ठीक है। चल बता दे, अब मेरे नेक्स्ट टारगेट की बारी है। चलो नेक्स्ट। 1000 पे छोड़ना नहीं है। ठीक है, ठीक है। ओके ओके। और ये बोतल ली गई छोटी वाली। ओ बोतल भी गई। वाओ, नेक्स्ट। चलो 4th। अब ये पाइप की बारी। ठीक है। वो पाइप भी गया। पाइप भी गया। ओके, ठीक है। ये स्केल रह गया। ये लास्ट। चलो इसको ना लगा, मैं पैसे नहीं दूंगा। लगेगा पुत्र, तू टेंशन ना ले। ओ ये 1000 रुपया। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। आपका तो 1000 गया ना।